एज ऑल ऑफ यू नो दैट विंटर इज़ कमिंग और छोटे छोटे बच्चे कोल्ड एंड कफ से सफ़र कर रहे हैं। ये रात में उठते हैं, खांसी होती है, इनको उल्टी कर देते हैं और ये ठीक से सांस भी नहीं ले पाते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा सरसों का ऑयल लीजिए, अजवाइन, गार्लिक और इन सबको सरसों के तेल में डाल दीजिए एक एक करके। पहले अजवाइन, फिर गार्लिक, और जब ये बहुत अच्छी तरीके से पक जाएगा तब हम इसको छान लेंगे और इसको आपको उस बच्चों के तलवों पे, हथेलियों पे अच्छे से मालिश कर देनी है, जिससे इनको अच्छी नींद भी आएगी और ये सो भी जाएंगे। थैंक यू।